खांसी हो या फेफड़ों में कफ जमता हो और तुम मेडिसिन या अन्य प्रकार की दवाइयां कर करके थक गए हो, तो ये थूर और घोटा थूर नाम की जो एक आपको कंटीली झाड़ी नजर आ रही है, इस कंटीली झाड़ी का एक परिपक्व पक्का पत्ता लीजिए। जैसे कि ये पत्ता, इस पत्ते को गर्म करके इसके अंदर से जो द्रव्य निकलता है, उस द्रव्य को एक चम्मच भर रात को सोते समय लेकर बिना पानी पिए सोए, घंटे 2 घंटे तक जल ना पिए। आयुर्वेद और पुराना आयुर्वेद विश्वास दिलाता है कि इस गोटा थोहर के रस से उसके फेफड़े में शुद्धता आएगी और खांसी में जरूर राहत मिलेगी।